हेलो दोस्तों, क्या हाल है मेरे प्यारे दोस्तों का। तो दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल बर्ड्स लवर में। तो दोस्तों आज हमारे पास कबूतर आए सेल के लिए हमारे ज़हीर भाई के दिल्ली से। जिस भी भाई ने परचेज़ करना हो भाई से कांटेक्ट कर सकता है। बहुत ही बढ़िया कबूतर रखे हुए भाई ने, देख सकते हैं कबूतर में क्वालिटी। अभी हम भाई के जोड़े वाले कबूतर भी दिखाएंगे। बहुत ही बढ़िया भाई ने जोड़े लगाए हुए हैं सेल के लिए, वो भी सेल के लिए अवेलेबल है। और ये उड़ते हुए कबूतर भी सेल के लिए अवेलेबल है। जिस भी भाई ने परचेज़ करना हो भाई से कांटेक्ट करें। मिक्स टाइप के कबूतर है भाई के पास, देख सकते हैं शिराजी भी है। एक नीला शिराजी है, काले शिराजी हैं। अभी हम भाई के जोड़े वाले कबूतर दिखाते हैं आपको। बहुत ही बढ़िया पेयर लगाए हुए हैं भाई ने। जिस भी भाई ने परचेज़ करना हो भाई से कांटेक्ट करें। लोकेशन भाई की दिल्ली है। आप भाई को कांटेक्ट करके एग्जैक्ट लोकेशन पता कर सकते हैं भाई की दिल्ली की। पटेंट भी हैं। तो चलो भाई के अब आपको जोड़े वाले कबूतर दिखाते हैं हम आपके। एक भाई ने एक पेयर लगाया हुआ है, बहुत ही बढ़िया पेयर है ये। एक ये पेयर है भाई के पास, बहुत ही शानदार नर है, देख सकते हैं आप। बहुत ही बढ़िया ये कबूतर, नहीं मुझे पता कौन सी नस्ल के हैं बट बहुत बढ़िया है। एक ये पेयर लगाया हुआ भाई ने सुर्खों का लाल, बहुत शानदार। ये पटेंट है। तो ऑलमोस्ट बढ़िया कबूतर रखे हुए भाई ने हमारे ज़हीर भाई ने हमारे दिल्ली से। ये तितरों का पेयर एक सेल के लिए। इन नीले जंगलों का उजाल, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के कबूतर है भाई के पास। ये बोदीदार शिराजी, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया।